नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे अब अपनी अगली मेडिसिन सिरप कफ ट्रायल के बारे में। तो दोस्तों, इसको इंटास फार्मा कंपनी बनाती है। ये मार्केट में आपको 1 से 16 रुपये के करीब मिलेगी। अगर हम इसके यूज़ की बात करें तो मुख्यतः यूज़ इसका सूखी खांसी, जुकाम, गले में खराश आदि में किया जाता है। और दोस्तों, ये 100 ml का पैक आता है। इसको अपने डॉक्टर के अनुसार लें और इसको अधिकतर डॉक्टर 10-10 ml दिन में 3 बार लेने की सलाह देते हैं। धन्यवाद।